हाय गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। गाइस, आज हमारे पास एक होम थिएटर आया है। देखिए ये क्या प्रॉब्लम हो रहा है, हम अब चेक करेंगे इसे। तो चलिए अब हम इसे चेक करेंगे। इसमें तो लाइन आ रहा है। देखिए किस तरह आवाज़ आ रहा है इसमें। साउंड भी कम ऐसे करते हैं तो चलिए आप पहले कनेक्ट करते हैं इसको। देखिए इसमें म्यूजिक बजा रहे हैं, आवाज़ नहीं आ रहा है। सुनाई दे रहा है? नहीं सुनाई दे रहा। देखिए हल्का हल्का बज रहा है, फुल साउंड है फिर भी इतना बज रहा है। तो चलिए इसका जो वॉल्यूम है वो हम खोलेंगे। अब खोल के फिर दूसरा लगाएंगे। ये देखिए इसको खोल लिए हैं। देखिए गाइस, ये खुल गया है। तो अब हम इसे, इसका जो सोल्डिंग है, सोल्डिंग से निकालेंगे इसको। देखिए आयरन से हम निकाल रहे हैं। देखिए निकाल रहे हैं इसको, और जिस तरह जहाँ से निकालिएगा वहीं पे लगा देना है। ये देखिए रेड का जो तार, रेड कलर का जो, देखिए एक तार को हम निकाल लिए हैं। अब इसको पहले जोड़ लेते हैं, उसके बाद फिर दूसरा निकालेंगे। देखिए मेरा ये वॉल्यूम है, तो इसी को हम जोड़ेंगे, इसमें हम जोड़ेंगे। देखिए सभी तार को खोल रहे हैं। देखिए किस तरीके से जोड़ रहे हैं। देखिए दोनों तार को जोड़ दिए हैं। अब क्या करेंगे, इसका जो तार है, जैसे यहाँ से खोले थे हम, ये वाला, इसको लगा दिए यहाँ पे।
देखिए पूरा लग गया है। अब इसे यहाँ पे लगा देंगे, सेट कर देंगे। देखिए कैसे हम सेट कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए इसका स्क्रू लगा हुआ था तो इस तरह हम लगा देते हैं। देखिए इसका स्क्रू लगा दे रहे हैं, इसको भी टाइट कर देना है। और इसको भी लगा दे रहा है। देखिए लग गया है। अब एक बार हम चेक कर लेंगे इसको कि सही बज रहा है कि नहीं बज रहा है। तो देखिएगा इसमें हम लाइन देने जा रहे हैं। देखिए ये बिल्कुल साउंड सही हो चुका है। तो गाइस अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे आने वाले नए वीडियो आप तक पहुंच सके। चलिए वीडियो को करते हैं फिर खत्म।